आज हमारे पास एक सीपीयू आया है जो हमने कस्टमर को 2 साल पहले बना के दिया था। क्या हुई? कस्टमर को सीपीयू अपग्रेड करना था तो उसमें एक 4 GB का ग्राफिक कार्ड लगाना था और एक 8 GB की रैम लगानी थी। यही नहीं, अभी और सुनिए। सीपीयू में ग्राफिक कार्ड को इंस्टॉल किया और रैम को भी इंस्टॉल कर दिया सीपीयू में। पावर ऑन करके चेक किया, डिस्प्ले भी आ गया ग्राफिक कार्ड के ऊपर और ग्राफिक कार्ड के सभी ड्राइवर भी डाल दिए और सीपीयू रेडी हो गया।